हेलो फ्रेंड्स, आज हम चिकन बिरयानी बनाने जा रहे हैं। फर्स्ट एक कटोरी ऑयल डालना चाहिए। अब हम 3 प्याज डाल रहे हैं। गरम मसाला डाल रहे हैं। अभी हम केसर ऑरेंज कलर थोड़ा सा डाल रहे हैं। अब हम चिकन डालकर फ्राई कर रहे हैं। हम इस चिकन को पहले से ही हल्दी और नमक डाल के धोए हुए हैं। इसको हल्दी और नमक डाल के धोने से मुर्गी की स्मेल नहीं आएगी पहले धोने से। इसके बाद इसको फ्राई अच्छा करना चाहिए। फ्राई करके बाद में मसाला डालना चाहिए। अभी हम चिकन निकाल रहे हैं। अभी हम जिंजर गार्लिक पेस्ट 3 टीस्पून डालेंगे। इसके बाद हम मसाले डालेंगे। 1.5 चम्मच धनिया पाउडर, 1.5 चम्मच मिर्ची पाउडर, 1/4 टीस्पून हल्दी और 1 चम्मच सॉल्ट। अब हम टमाटो प्यूरी डाल रहे हैं। हमने इसको 5 मिनट्स तक कुक किया है। इसके बाद में हम फिर से चिकन डालेंगे। थोड़ी देर के लिए हम लिड को मोड़ेंगे। अब हम कर्ड मिक्स करेंगे। 2 लेमन, थोड़ा सा पुदीना, थोड़ा सा धनिया पत्ता। लिड क्लोज कर रहे हैं। 5 मिनट्स तक इसको कुक करेंगे। लिड को मूछेंगे। हम चिकन को सेपरेट कर रहे हैं। हाँ, 50% हाफ बॉयल चावल मिक्स करेंगे। इसके बाद जो मुर्गी रखे हुए हैं इनको फिर यहाँ से मिक्स करना चाहिए। फिर से हम चावल डालेंगे। अब हम केसर ऑरेंज थोड़ा सा मिक्स करेंगे, चावल पे डालेंगे। लिड मूछेंगे 5 मिनट्स। अब हम मिक्स करेंगे।
थोड़ा पुदीना हम डालेंगे, फिर से 5 मिनट्स के लिए इसको रख देंगे। Thank you for watching Kitchen Homemade Food channel. Please subscribe and do not forget to click on bell icon. Please like and comment once you try the recipe. Thank you.